दीदी हम यार रील स्किप करी और लोगों के तो चिप्स बन गई है। होली आने वाली है, हम कब चिप्स बनाएंगे? ये तू क्यों टेंशन ले रही है? मुझे एक ऐसी चिप्स बनानी आती है जो 10 मिनट में बन जाती है। अच्छा बना कर दिखाओ। की बातों में जो आते हैं वो भी दीवाने हो जाते हैं। मंजिल तो राह ढूंढ लेते हैं, रास्ते मगर खो जाते हैं। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। दिल तो पागल है, दिल दीवाना है। ये तो बहुत ज्यादा क्रंची है।